Okay, so now let's try some questions. Some questions based on first law of thermodynamics. Now let's do some numerical. The question number one. I write the complete statement. A given quantity of gas is taken from the state A to C. Reversible by two paths. One is from A to C directly, and other is A to B and then B to C, as shown in the figure. Figure दे रखी है. This is the pressure, this is the volume, and this is A point. A से B लेके आए and B से C लेके आए. एक तो ये process है और एक direct क्या किया, A से C लेके आए. So we have two process, A to B, B to C, या either from A to C. यह टू प्रोसेस क्या दे रखा है, आगे बात करते हैं. ड्यूरिंग ए टू सी द वर्क डन, द वर्क डन बाय द गैस इज 100 जूल and the heat absorbed is 150 joule. If during the process A to B, B to C, the work done by the gas is 30 joule. The heat absorbed is, options are 20 joule, 80 joule, 220 joule and 280 joule. This question is coming in net December. किसी बच्चे ने दे भी दिया जवाब, किसी बच्चे ने जवाब दे दिया है. 80 joule. Nice. Very good. ढूंढो भाई जवाब, ढूंढो ढूंढो जवाब. एक बच्चे ने जवाब दिया. चलो, सिस्टम जो मैंने बताया है उसी को काम करना है आपको. सबसे पहले ये बताओ, ए टू सी में जब आ रहा हूं तो ये एक सिस्टम है फर्स्ट वन, ये एक प्रोसेस है, ये एक सेकंड प्रोसेस है. इन दोनों प्रोसेस में क्या चीज कॉमन है? क्वेश्चन को सोचो, थिंक अबाउट इट. इस दोनों प्रोसेस में क्या चीज कॉमन है बताओ प्लीज.
इन दोनों प्रोसेस में क्या चीज कॉमन नजर आ रही है? क्या बेटा? इनिशियल और फाइनल, इनिशियल और फाइनल पॉइंट. वेरी गुड. इनिशियल एंड फाइनल स्टेट विल बी सेम. दैट्स व्हाई कैन यू से du1 इक्वल टू du2. बताओ क्या हम ये कह सकते हैं कि du1 इज इक्वल टू du2? नाउ मेरी इक्वेशन जो पहले पाथ के लिए बनेगी दैट इज द dq1 इज इक्वल टू du1 प्लस dw1. Now, dq1 क्या होता था बताओ जल्दी से. हीट गिवन टू द सिस्टम, सिस्टम को जो हम हीट देते हैं उसको हम क्या कहते हैं बेटा? dq1 लेते हैं. अब सिस्टम को हीट देते हैं ये कह दो, या सिस्टम जिस हीट को लेता है वो कह दो. दोनों बातें क्या है बेटा? बराबर है भाई. हीट सिस्टम को दे रहा हूं तो ले तो रहा है, सिस्टम तो ले रहे ना, तो हम क्या कह सकते हैं? dq is heat given to the system, या dq is heat absorbed by the system, both things are same. तो dq पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा बेटा? given क्वेश्चन में दे रखा है heat absorbed is 150 joule. heat absorbed is 150 joule. absorbed मतलब सिस्टम को दी गई है, तभी तो उसने absorb की है. अरे जब तो absorb कब करेगा? सिस्टम को देगा. it means we take So dq1 is plus 150 joule, right? Now dw beta, dw1 work done by the system. तो by के लिए क्या बताया था मैंने? dw1 भी कैसे लेना बेटा? Positive 100 joule. So the equation is 100 is equal to du1 plus 150 is equal to 100. So du1 is 50 joule. Understood? Now for the second path, dq is equal to du2 plus dw2. Okay? Now a to b, b to c. Kya ho raha hai? The work done is work done by the gas is 30 joule. It means dw2 is plus 30. So dq2 is du2. Now maine bataya tha du2 is equal to du1. It means the 50. 50 plus 30. That is 80 joule. And this result is positive. It means this heat is absorbed by the system. This heat is absorbed by the system. Or we can say that is given to the system. That's why the answer is 80 joule. The answer is 80 joule. Are you understand this? बताओ समझ में आया बेटा? अरे बता दो. Yes sir. Yes sir. Okay. Now write down the next question. Question करते हैं बच्चे. जो previous year में आए हुए हैं वो question करते हैं. Fourth one. Yes. Nice. An ideal gas in a cylinder is compressed adiabatically. To 1/3 of its initial volume. During this process, joule work is done on the gas by compressing agent which of the following
statement. Hello. It's true. Hello. Yes. स्क्रीन शो नहीं हो रही आगे। हाँ भाई स्क्रीन शो हो रही है नहीं हो रही। अरे बताओ हो रही है सर। बेटा हो रही है। फोन को टिल्ट करो। सर पता नहीं मुझे तो इनिशियल वॉल्यूम तक ही दिखाई दे रही है। इनिशियल वॉल्यूम कहाँ है? बंद कर दो फिर से इनिशियल वॉल्यूम। अब धीरे धीरे आएगा बेटा सिग्नल चल पड़ा आपके पास आने वाला है। बारिश तो नहीं आ रही गाँव में? अरे बारिश आ रही है क्या तुम्हारे उधर? बी ऑप्शन। खुद करना है बेटा। सी ऑप्शन। डेट में आए थे कुछ करो ट्राई करो। आ गया भाई मैं देखता हूँ फिर देख रहा हूँ कभी चीजें आ गया जिन्होंने जवाब दिया है वो बिल्कुल सही दिया है लेकिन जवाब बहुत कम लोगों ने दिया है ना? शशांक गुड। यस सर। गुड गुड। Your answer is correct. Okay. Now, I think. तो सोचो, दिमाग लगाओ. दिमाग लगाओ. क्या दे रखा है? This gas adiabatically. Wow. Adiabatically. Adiabatically means. DQ zero. The first thing is that DQ zero because the process is adiabatic. Now, during this process, 20 joule work is done on the gas.
Own the gas means dW is minus 20 joule, right? भाई ओन द गैस है ना, बाय द गैस होता तो क्या होता, पॉजिटिव, और ओन द गैस है तो इट मींस नेगेटिव. नाउ dQ इज इक्वल टू dU प्लस dW. नाउ द प्रोसेस इज एडियाबेटिक, दैट्स व्हाई dQ इज जीरो. सो dU इज इक्वल टू माइनस dW. सो माइनस, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ dW? दैट इज द माइनस 20 जूल. इट मींस du is equal to 20 joule. Now what is the du? Du is the increase in internal energy. Increase in internal energy. Du is change in energy, or change positive means increase, change negative means decrease. So I think the option second, the internal energy is increased by 20 joule. Yes, actually the whole thing is decreased 1/3 of the initial volume. This. ये सारे चीजें confused आपको उलझाने के लिए थी, ताकि आप बड़ा सा statement उस work पे काम करने लग जाओ. लेकिन हमें ऐसा करना ही नहीं है, हमें बिल्कुल सारे इस काम को करना है. So we get this right. We get this question within the second section. ठीक है, स्टेटमेंट में जो मेन मेन पॉइंट है उनको पकड़ो और फिर उनको लगा दो. You get the result? Are you understand this? हाँ जी, सुन पाक में है कई बच्चे? हेलो, आवाज आ रही है भाई? यस सर, समझ में आया? यस सर. कहाँ गलती कर रहे थे? नाउ क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये करके देखो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है. क्या है देखो, ये क्वेश्चन जो कर देगा उसको मैं इनाम दे सकता हूँ. इफ दो इक्वेशन ऑफ स्टेट, देखो इक्वेशन वही है कि उसी का खेल है सारा का सारा. इफ द इक्वेशन ऑफ स्टेट ऑफ ए गैस विद इंटरनल एनर्जी यू इज पीवी, that is 1/3 of u. This is the state. Pressure into volume is 1/3 of u. This is the state. Then the equation for an adiabatic process is number one, option number A, PV की power 1/3 is constant. Option B, PV की power 2/3 is constant. Option C, PV की power 4/3 is constant. D, PV की power 3/5 is constant. कौन सी स्टेट बने, उसी एक इक्वेशन की सारा काम है, उसी इक्वेशन में काम करना है. अब देखते हैं आप इसमें किस तरीके से कामयाब हो. नाउ लेट्स सॉल्व. सो आई विल टेक यू टाइम. गेट में आया हुआ है, गेट में, गेट क्वेश्चन है, गेट प्रीवियस ईयर. वही क्वेश्चन करवाएंगे जो स्टैंडर्ड का क्वेश्चन होगा. छोटे क्वेश्चन का क्या करने का फायदा है? करो करो.
जल्दी करो भाई, टाइम नहीं है। स्टैंडर्ड के क्वेश्चन करेंगे। जल्दी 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 जल्दी, इनाम मिलेगा, इनाम। फॉर्म मार लिए, मैं करवा दूं। चलो एक बात देखो यार, द प्रोसेस इज एडियाबेटिक। एडियाबेटिक मतलब क्या होता बेटा? इक्वल टू जीरो। इक्वल टू जीरो, बहुत खुशखबरी की बात है। इक्वल टू जीरो। नाउ यहीं से हम चीजों को पकड़ेंगे। कैसे पकड़ेंगे? ध्यान से। नाउ वी नो दैट डी क्यू इज इक्वल टू डी यू प्लस डी डब्ल्यू। सो डी क्यू इज जीरो, दिस इंप्लाइज अवर इक्वेशन इज डी यू प्लस डी डब्ल्यू इज इक्वल टू जीरो, राइट? नाउ डी डब्ल्यू क्या होता है बेटा? DW is PDV, right? Work done क्या होता है? It is the PDV. And DU क्या होता है? Question मेरा जवाब ये आ गया कि DU क्या होता है? Now given question में equation है कि PV is equal to U by 3. It means U आपका कितना होगा? 3 times PV. Now let's put the value here. So D of 3 PV plus DW कितना बेटा? PDV is equal to 0. Equation बन गई। Now इस equation को थोड़ा सा solve करते हैं। तो तीन तो constant बाहर आ जाएगा। Now DPV plus PDV is equal to 0. So 3, हाँ जी, DPV कैसे खुलेगा बेटा? एक P को बाहर ले लो, DV का डेरिवेटिव कर दो, और दूसरी इक्वेशन में क्या कर दो? V को बाहर ले लो, P का डेरिवेटिव कर दो, प्लस PDV is equal to 0. So our equation become PDV, PDV कितना PDV होगा भाई? 4 PDV plus 3 VDP is equal to 0. This is our equation. Now V को एक साइड ले लो और P को एक साइड ले लो, तो बेटा DP by P is equal to DV by V,
और बेटा कितना आएगा मैं देखना, 4/3 आएगा, 3/4 आएगा, 3/4 बताओ आएगा नहीं आएगा। नाउ टेक द इंटीग्रेशन बोथ साइड भाई, डीपी बाई पी का इंटीग्रेशन क्या होता है बेटा, एल एन पी लोग पी, और डीवी बाई पी का इंटीग्रेशन क्या होता है बेटा, एल एन वी, होता नहीं होता बताओ जल्दी से, अरे होता है नहीं होता। नाउ प्लस सम कॉन्स्टेंट दैट इज द एल एन सी, मैं कॉन्स्टेंट भी मैं लोग में ही ले लेता हूं है ना, क्या पता फ्यूचर में काम आ जाए। नाउ इस चीज को अगर आप देखें, -3/2 को एल एन पी 3/4 एल एन वी इज इक्वल टू एल एन सी। नाउ एल एन पी प्लस एल एन वी, अरे क्या वी का पावर 3/4 कर सकता हूं क्या मैं, एल एन सी, अरे एन लॉग एन क्या होता है, एन लॉग एक्स क्या होता है, एल एन एक्स की पावर एन, बोल कर देते ना इसको एन लॉग एक्स निकलते हैं, यूज दिस। तो अगर मैं ऐसा लिखूंगा नाउ लॉग ए प्लस बी क्या होता बेटा, लॉग ए इनटू लॉग बी इज इक्वल टू एल एन सी, टेक एंटी लॉग बोथ साइड, एंटी लॉग अगर ले लेंगे तो लॉग कट जाएगा, सो पी वी की पावर 3/4 इज इक्वल टू सी, दैट इज कांस्टेंट, सो पी वी की पावर 3/4 इज कांस्टेंट है। फर्स्ट लॉ का ही यूज, थोड़ा सा दिमाग लगाना था, एंड ऑप्शन कौन सा ठीक आ गया बेटा, अरे ऑप्शन कौन सा है, है कुछ गलती कर दी मैंने, कुछ गलती कर दी, 4/3 आएगा, हाँ हाँ बहुत भारी गलती कर दी बेटा, और आपने बताया नहीं मेरे को क्या यहां पर 4/3 आएगा, राइट, अरे 4/3 आएगा बेटा, तो ये 4/3 यहां पर, 4/3 यहां पर, v की पावर 4/3 इधर भी, 4/3 इधर भी, 4/3 और इधर भी 4/3 ऐसा है, 3/4 नहीं 4/3 आएगा है ना, 4/3 आएगा, गलती यूज कर दिया था, ऑप्शन सी इसका, दिस इज का, देखता हूं यस गुड। शशांक ने जवाब दिया है क्या, पहले वाला जवाब दे दिया शशांक ने, हाँ भाई हुआ सोल, मतलब कर तो लिया था लेकिन ये डी का चक्कर समझ नहीं आ रहा था, ये डी का है, डी का है सर, ये डी डिफरेंशिएशन का है ना, डी यू जैसे यहाँ पे लिखा हुआ था, डेरिवेटिव नहीं करना आता क्या सर, ये पता नहीं था इतना करना पड़ेगा, अच्छा ऐसे ही नंबर मिल जाएंगे ना, चलो कोई नहीं हम बता दिया। अब बच्चे बताओ ये क्वेश्चन समझ में आया नहीं आया, नहीं आया तो पूछ लो अभी, तो अरे पूछ लो, आ गया सर, यस सर, अभी तो आएगा ही, लेकिन खुद करते तो मजा अलग है। चलो और क्वेश्चन लो, नाइस क्वेश्चन, नाइस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइस, क्वेश्चन नंबर नाइस नहीं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ये क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है कि गैस एट प्रेशर पी है, नमस्कार सर, एक गैस at a pressure
So the question is, at the gas at pressure PA and volume VA is compressed adiabatically to a volume VB at pressure PP. If the PV relation for this gas during compression is PV to power 5/3 is equal to K, so work done during the compression is option A, K into 2^2/3, VA 4/3, B option 5/2 K, 2^2, VB 2/3, VA 2/3, C 3/2 K, PB VB minus PA VA, D 5/3, PB VB, PA V. Check it. बेटा पहले बता देता हूं, यूज वर्क डन निकालना है, क्या निकालना है, वर्क डन निकालना है। एडियाबेटिक प्रोसेस में वर्क डन निकालने का कोई फॉर्मूला बताया था मैंने? इन केस जिस दिन वर्क डन पढ़ाया था उस दिन एडियाबेटिक प्रोसेस में वर्क डन निकालने का फॉर्मूला लिखवाया था क्या? भूल गए? Yes, sir. Required. क्या था? Work done is 1/1 - gamma PBVB minus PAV minus PAVA. या दूसरा फॉर्मूला क्या था बेटा? NRT. 1 - NR बेटा NR. Yes, sir. Yes, sir. T final minus T initial. ये दो फॉर्मूला एडियाबेटिक में. लेकिन यार टेम्परेचर का कोई लेना देना नहीं है तो हम ये नीचे वाले रिलेशन को यूज नहीं करते, इस रिलेशन को यूज करते हैं. नाउ बेटा मैंने एक बात और भी बताई थी आपको कि आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए PV इज कांस्टेंट, राइट? एंड फॉर एडियाबेटिक प्रोसेस PV की पावर गामा इज कांस्टेंट, ऐसा कभी जिक्र किया था क्या बेटा मैंने? यस सर. नाउ यस सर, इस रिलेशन को रिलेट करेंगे तो गामा की वैल्यू कितनी निकलती है बेटा? Sir, 5/3. Now put this gamma here. The work done is 1/1 - 5/3. PP will be PAV. मैंने 5-4 क्वेश्चन करवाए हैं, वैरायटीज है. तो 3 एलसीएम लेंगे तो कितना जाएगा बेटा? कितना जाएगा? Negative. कितना जाएगा बेटा? तो माइनस 2/3 बेटा, 3/2. हाँ सर, ये रेसिप्रोकल है. यस, ये भी है. तो वर्क डन इज दिस एंड दिस वर्क डन इज हियर, दिस वर्क डन इज हियर. नेगेटिव साइड तो बस ये बताता है कि ऑन है या बाई है, लेकिन द मैग्नीट्यूड इज हियर. तो डायरेक्ट हो जाता है ये क्वेश्चन अगर आपको ये दो फॉर्मूले याद हैं, और हमने ये फॉर्मूले वर्क डन के एक्सप्रेशन के दौरान करवाए थे. तो वो वाला जो काम हम कर चुके हैं ना, उस काम का एक इम्पोर्टेंस है, और वो काम का इम्पोर्टेंस आपको अब झलक रहा हो. आगे चले क्या बताओ बेटा? yes, और क्वेश्चन yes, और क्वेश्चन लो, और क्वेश्चन लो.
आप पे डिपेंड करता है कितने क्वेश्चन लोगे, मेरे पास बहुत क्वेश्चन है, लेकिन मैं क्वेश्चन सारे बेटा अलग अलग करवाऊंगा। ये नहीं कि एक टाइप के पांच करें, हम पांच टाइप के एक एक करेंगे। ये क्वेश्चन बेटा कमाल का क्वेश्चन है। तो इंटरनल एनर्जी ऑफ एन मोल्स ऑफ ए गैस is given by, internal energy is given by U is equal to 3 by 4 nRT minus A by V, where V is the volume of the gas at temperature T, and A is positive constant. Now, one mole of the gas is state T1 P1. ये one mole gas की state है, is allowed to expand adiabatically into vacuum. Beta, samajh mein aaya? To the final state T2V2. The temperature T2 is option A, T1 plus A by R, 1 upon V2 plus 1 upon V1, B, T1 upon 2 by 3 into AR, 1 upon V2 minus 1 upon V1, C, T1 plus 2 by 3 A upon R, 1 upon V2 minus 1 upon V1, and the D, T1 minus 1 upon 3 A upon R, 1 upon V2 minus 1 upon V1. These are four options. This is gate previous year question. Solve the question, find the result. Regard so much. कॉन्सेप्ट लगाना है बेटा, आया क्या बेटा?
निकाल के दिया है, एक मिनट एक सेकंड बहुत गंदा हो गया बोले अभी चलो करें ट्राई करते हैं क्या रहता है ट्राई करते हैं देखो क्या दे रखा है क्वेश्चन के अंदर द प्रोसेस इज एडियाबेटिकली इन टू द वैक्यूम बेटा वो प्रोसेस जो एडियाबेटिक हो वैक्यूम उस प्रोसेस का नाम क्या है प्री एक्सपेंशन प्री एक्सपेंशन अब मेरे को बता दो एडियाबेटिक प्रोसेस में एक तो डीक्यू जीरो होता है और फ्री एक्सपेंशन में आपका डीडब्ल्यू जीरो होता है इट मीन्स डीयू इज जीरो It means U is constant. अरे U क्या है बेटा? Constant. It means U1 is equal to U2. अरे जो पहले स्टेट पे U1 है वो फाइनल स्टेट पे रहेगा अब U का एक्सप्रेशन ये रहा तो U1 क्या होगा 3 by 2 एन आर डी वन ए by V1 is 3 by 2 and r t2 a by v2 nikalna kya beta t2 nikalna hai to t2 nikalo so 3 by 2 and r t2 is 3 by 2 and r t1 are mole wagera bhi de rakhe na kitne mole diye se n mole hai koi nahi chalne do माइनस ए बाई वी वन प्लस ए बाई वी टू सॉरी गलती कर दी ना मैं छोटी सी यहां पर माइनस आएगा ना देखो अरे बनेगा नहीं बनेगा ये इक्वेशन सो टी टू इज टी वन माइनस टू बाई थ्री 2 by 3 एन आर भी नीचे आएगा बेटा यस एन आर ए कॉमन ले लो 1 अपॉन वी वन माइनस 1 अपॉन वी टू लेकिन आंसर में वी टू पहले तो माइनस कॉमन ले लो सो टी टू इज इक्वल टू टी वन प्लस 2 ए अपॉन 3 एन आर 1 अपॉन वी टू माइनस वन लास्ट में क्या रखा है वन मोल सो एन इज इक्वल टू वन सो टी टू इज इक्वल टू टी वन प्लस टू ए बाई थ्री आर वन अपॉन वी टू माइनस वन अपॉन वी वन दिस इज अवर आंसर आर यू अंडरस्टैंड तो कौन सा ऑप्शन आएगा ऑप्शन सी ऑप्शन सी भाई इस क्वेश्चन में तुम्हें क्या नहीं आया जो तुमने इतना समय लिया बेटा हैं ये तो बहुत गलत बात है सर यू वन ने ये सब कुछ यू टू नहीं किया क्यों कर रहे हो बेटा क्यों कर रहे हो बताओ क्यों करोगे तुम सर दिमाग में सर ये हो गया सर कि जैसे कि इसमें स्थान आपने बताया था कि अगर डी यू जीरो होगा तो टेम्परेचर कॉन्स्टेंट सर उस टेम्परेचर वाले कॉन्सेप्ट पर चले गए चले जाओ और भी अच्छी बात है चले जाओ
U, this is the first thing. U is constant. करना पड़ेगा भाई, ऐसे काम नहीं चलेगा. देखो n moles, घर के लिए काम है, मेरी अगली क्लास है, जल्दी करो. n moles of a monoatomic gas are expanded from volume V naught to 2 V naught. Calculate the heat transfer if expansion is number A option, isothermal at temperature T naught. और आपने के लिए दोनों क्वेश्चन पूछूंगा, बता दिया है. एंड आइसोबैरिक एट प्रेशर P. ये क्वेश्चन घर से करके ही करके लाना है, ठीक है. कल फिर एक टाइप के क्वेश्चन और बच गए, वो करवाते ही फिर हीट इंजन, और हीट इंजन के बाद फर्स्ट ला कंप्लीट. Then we start with the second law, that is the change in entropy. फिर हम काम करते हैं. So thank you so much for today's class. If you have any doubt, send on the WhatsApp group. Yes. Yes. Sir, वो video lecture भेजना sir. Notes बना रहे. किसके बेटा? Last आपने जो record किए sir, वो बना रहे थे. तो आप की जो last की दो videos हैं ना, वो रहे. Thermodynamics बेटा. Yes sir. बेटा थर्मोडायनेमिक्स की लास्ट वीडियो थी ना, उसमें प्रॉब्लम आ गई, वो रिकॉर्ड नहीं हुई. हालांकि मैं उसको कोशिश कर रहा हूँ लाने की किसी भी हालत में, और लाऊंगा मैं एंड ऑफ द डे. लेकिन इस वीडियो को मैं आज भेज दूंगा, ठीक है. और लास्ट वाली एक बार थोड़ा सा. ओके सर, थैंक यू सो मच. ठीक है सर, थैंक यू सर.